वेलकम टू एसपी स्मार्ट आइडियाज़। दोस्तों, ये आज मेरे पास एक 12 वोल्ट 2 एम्पियर का एडेप्टर है। ये डीसी एडेप्टर। इसका जो मेन इशू है, ये सीसीटीवी कैमरे पर यूज़ होता था। इसका जो मेन इशू है, ये अभी काम नहीं कर रहे। जो इसका वोल्टेज ठीक है, लेकिन इसका जो एम्पियर है वो डाउन है। तो इसे आज खोल के देखते हैं इसमें क्या इशू है। इसमें मेनली क्या होता है ना, इसमें कैपेसिटर होता है जो इसमें प्रॉब्लम होता है। तो हम क्या करेंगे, उसे चेक करेंगे वो कैपेसिटर ठीक ठाक है नहीं, और कैपेसिटर चेंज करने से एक एक बार ठीक हो जाता है। चलो देखते हैं इसे खोल के क्या इसके इशू है। चलो, ये तो अभी खुल गया है। ये है 12 वोल्ट का एडेप्टर। अभी देखो, मैंने जो बोला था आपको, इसमें जो कैपेसिटर होता है वो इसका प्रॉब्लम है। ये देखो, यहाँ पे दो कैपेसिटर, एक कैपेसिटर देखो फुल गया है, इसलिए ये प्रॉब्लम हो रहा है। इसका ठीक ठाक प्रॉपर से एम्पियर और वोल्टेज नहीं आ रहे थे। तो अभी क्या करेंगे, ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर को हम चेंज करने से ये एडेप्टर ठीक हो जाएगा, प्रॉपरली काम करेगा। तो चलो, ये कैपेसिटर को हम खोलते हैं, देखते हैं इसका क्या वैल्यू होता है। चलो, अभी ये जो कैपेसिटर है इसे खोलते हैं। ये कैपेसिटर का वैल्यू आप देख पा रही हो, ये 25,000 पिकोफैराड का कैपेसिटर है। तो हम लोग सेम कैपेसिटर इसे लगाने से ये जो 12 वोल्ट का एडेप्टर है ये ठीक हो जाएगा, फिर से प्रॉपर्ली काम करेगा। चलो दोस्तों, 1000 जो कैपेसिटर था, जो वैल्यू था, उसका सेम वैल्यू का कैपेसिटर मिल गया है 1025 वोल्ट। चलो चेंज कर देते हैं। चलो, ये तो रेडी हो गया। अभी इसे चेक करके देखते हैं इसका वोल्टेज कितना मिलता है।
चलो अभी इसे एसी में कनेक्ट करके देखते हैं इसमें क्या वोल्टेज आउटपुट देता है। अभी मीटर को डीसी में लगा दिया। अभी ये कनेक्ट करके हम देखते हैं क्या मिलता है इसका आउटपुट। ये इसका नेगेटिव वायर है, ये इसका पॉजिटिव वायर है। ये देखो हो गया, 12 वोल्ट मिल गया इसका। तो ये अडेप्टर अभी रेडी हो गया।